दिनेश के आप सबका स्वागत है न्यूज़ टाइम में। नीतीश कुमार फिर से बीजेपी के संपर्क में, ये प्रशांत किशोर का दावा है, चौंकाने वाला है। लेकिन मुझे लगता है कि शायद प्रशांत किशोर हो सकता है कि कहीं भारतीय जनता पार्टी के एजेंट के रूप में काम तो नहीं कर रहे हैं, बिहार की पदयात्रा कर रहे हैं और एलिगेशन लगाया कि वो बीजेपी के संपर्क में नीतीश कुमार है, एक बार फिर उनसे हाथ मिला सकते हैं। और ये चौंकाने वाला दावा किया है। और उनका कहना है कि अभी भी जेडीयू ने एक लाइन बीजेपी के साथ खोल कर रखी है। उनके मेंबर हरिवंश राय जो हैं वो डेप्यूटी स्पीकर हैं राज्यसभा के अंदर, डेप्यूटी चेयरमैन राज्यसभा के अंदर। तो ये बात तो हाँ मैं भी मानता हूँ सही है। लेकिन नीतीश कुमार ने भले ही बीजेपी के साथ छोड़ दिया, लेकिन बिहार में आरजेडी के साथ मिलकर सरकार चला रहे हैं। लेकिन राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश राय के जरिए वे लगातार बीजेपी के संपर्क में हैं। और ये हरिवंश ने इस मामले में कोई भी टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। कुछ समझ नहीं आ रहा है। प्रशांत किशोर ने कहा कि जो लोग ऐसा समझ रहे हैं कि नीतीश कुमार बीजेपी के खिलाफ विपक्ष का राष्ट्रीय गठजोड़ बनाने में जुटे हुए हैं, उन्हें जानकर हैरानी होगी कि बीजेपी के साथ नीतीश की एक लाइन अब भी खुली हुई है और वो उपसभापति हरिवंश जी के माध्यम से बीजेपी के संपर्क में है। जेडीयू ने बीजेपी का साथ छोड़ने के बावजूद हरिवंश को राज्यसभा के उपसभापति का पद छोड़ने को नहीं कहा। यही वजह कहते हैं कि लोगों को ध्यान रखना चाहिए, जब भी ऐसी नौबत आई तो नीतीश फिर से बीजेपी के पास चले जाएंगे। अब केसी त्यागी जो कि राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं जेडीयू की, वो कहते हैं कि इस जीवन में बीजेपी से फिर कभी हाथ नहीं मिलाएंगे। जेडीयू इन आरोपों का पुरजोर तरीके से खंडन करती है। नीतीश पिछले 50 साल से ज़्यादा से राजनीति में हैं और मुझे लगता है कि उनको अच्छे ढंग से मालूम है क्या करना है। लेकिन प्रशांत किशोर कहीं ना कहीं अपना जो उनकी एक किस्म से जो रेपुटेशन थी उन्होंने काफ़ी हद तक गंवा दी है। और अब कोई भी पार्टी उनको, चाहे कांग्रेस हो या जेडीयू हो या कोई और हो, रिलायबल पार्टनर के रूप में नहीं ले रही है।